हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कैकेस किचन। आगे आपका दोस्त कुंज कनेरिया एक स्वादिष्ट रेसिपी लेके आज कैकेस किचन में बनाएंगे जिंजर टी। बहुत ही फायदेमंद है कोल्ड और कफ में और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है। चलो दोस्तों फिर शुरू करते हैं बनाना। तो दोस्तों हमारी जिंजर टी बन के रेडी है। आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में बताइए और लाइक करिए रेसिपी को और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। आपका दोस्त कुंज नई नई स्वादिष्ट रेसिपी लेके आएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।